सरकारी अस्पताल से लाया गया खांसी का सिरप मासूम बच्चों का कातिल बन गया। कफ सिरप पीने के बाद मासूम की किडनी फेल हुई और उसकी मौत हो गई। इन रोते बिलखते परिवारों ने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा कि जो खांसी का सिरप अपने बच्चों को खांसी ठीक करने के लिए दे रहे हैं, वो मासूम बच्चों को मौत की नींद सुला देगा। इस सिरप ने 13 मासूम बच्चों की सांसें छीन ली। सर्दी खांसी में राहत देने वाला ये कफ सिरप मासूम बच्चों की मौत की वजह बन चुका है। एमपी से लेकर राजस्थान तक इस सिरप ने कई मासूम बच्चों की जिंदगियों को छीन लिया है। ये कोई कफ सिरप नहीं बल्कि जहर से भरी एक शीशी है। लेकिन सवाल ये है कि ये जहर सरकारी सप्लाई में कैसे आया? कौन है इस लापरवाही का गुनहगार? कहां और क्यों बिक रहा है ये मौत का सिरप? क्या आपके बच्चे की दवा भी सुरक्षित है? आज हम आपको दिखाएंगे भारत में किलर कफ सिरप की पूरी कहानी। तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं अरुण और आप देख रहे हैं न्यूज एक्स हिंदी। पिछले कुछ हफ्तों में मध्य प्रदेश और राजस्थान से आई खबरें देश भर में चिंता का विषय बन गई हैं। एक कफ सिरप के सेवन के बाद कई मासूम बच्चों की मौत की खबरें सामने आई हैं। मासूम बच्चों की मौत का कारण कथित तौर पर सिरप में जहरीले रसायन की मिलावट है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में पिछले कुछ हफ्तों में 9 से अधिक बच्चों की मौत हुई है। इन बच्चों में किडनी फेलियर के लक्षण सामने आए हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार मरने वाले अधिकतर बच्चों ने कोल्ड्रिफ नामक कफ सिरप का सेवन किया था, जो खांसी और हल्के बुखार के लिए दिया जाता है। राजस्थान में भी कथित तौर पर 3 बच्चों की मौत हो चुकी है। ये मौतें उस कफ सिरप के सेवन के बाद हुई जो कथित तौर पर सरकारी मुफ्त दवा योजना के तहत वितरित किया गया था। मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ला के कंधों पर जिम्मेदारी का भार इतना ज्यादा है कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में कफ सिरप से 10 मासूम बच्चों की मौत हो गई, लेकिन मंत्री महोदय कफ सिरप में कोई कमी मानने के लिए तैयार ही नहीं थे। इसके बाद मध्य प्रदेश सरकार को तमिलनाडु सरकार की एक रिपोर्ट मिलती है। इस रिपोर्ट के मिलने के बाद स्वास्थ्य मंत्री और मोहन यादव सरकार को पता चला कि ये जो कफ सिरप अपने सरकारी अस्पतालों में बच्चों को बांट रहे हैं, वो असल में सिरप नहीं बल्कि जहर से भरी शीशी है। मध्य प्रदेश की मोहन यादव सरकार पहले जांच करती, फिर रिपोर्ट आती और रिपोर्ट आने के कहीं बाद दोषियों पर कोई कार्यवाही होती और तब तक शायद कुछ और बच्चों की मौत भी हो जाती। लेकिन भला हो तमिलनाडु सरकार की उस रिपोर्ट का, जिसने कई और बच्चों को सिरप से मरने की मौत से बचा लिया। तमिलनाडु के ड्रग कंट्रोलर की लैब टेस्ट रिपोर्ट में कोल्ड्रिफ सिरप के बैच नंबर SR13 में खतरनाक रसायन DEG की मिलावट पाई गई है। सिरप में 48.6% डायथिलीन ग्लोइकॉन मिला हुआ है, जो कि एक जहरीला पदार्थ है। सिरप में मात्र 0.1% डायथिलीन ग्लाइकोल मिलाया जा सकता है। इसे अधिक मात्रा जानलेवा साबित हो सकती है, लेकिन यहां तो कई गुना केमिकल मिलाया गया है। तमिलनाडु सरकार से मिली रिपोर्ट के बाद मध्य प्रदेश सरकार ने इस कफ सिरप की बिक्री और वितरण पर रोक लगा दी है। तो इधर राजस्थान सरकार ने भी बच्चों की मौत से जुड़ी सिरप की सप्लाई करने वाली कंपनी कायसंस फार्मा की सभी दवाओं का वितरण रोक दिया है और मामले की विस्तृत जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया गया है। यह मामला हमारे देश में दवाओं की गुणवत्ता नियंत्रण और विनियामक निरीक्षण की प्रक्रिया पर गंभीर सवाल खड़े करता है। सरकार और संबंधित एजेंसियों को इस मामले की तह तक जाकर दोषियों के खिलाफ सख्त कार्यवाही करनी चाहिए, ताकि भविष्य में
हमारे मासूमों की जान को ऐसे खतरे का सामना ना करना पड़े। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल न्यूज एक्स हिंदी को सब्सक्राइब करें और अगर आप ये खबर हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें।